है गार्डन लवर्स, आप ये देखिए मेरी जुकनी के जो प्लांट है कितने अच्छे से जर्मिनेट हुए हैं। मैंने ये मीशो से लिया था और इसके सीड्स मैंने इस बॉक्स में डाला और ये अभी इतने बड़े हो गए हैं जो अब इनको पॉटिंग करने की ज़रूरत हो चुकी है, क्योंकि इसमें ये नहीं होगा अच्छे से। इसके फ्रूट्स बहुत सारे होते हैं जिस तरह मैंने उसमें मीशो ऐप में देखा है। अब देखते हैं ओरिजिनल कैसा होता है जब इसकी फ्रूटिंग होगी। और मैं इसको पॉटिंग कर रही हूँ, आप देख सकते हैं।